बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पंजाब में सैलाब की तबाहकारियाँ। भारत से छोड़े जाने वाले डैमों के पानी ने तबाही मचा दी। पूरा पंजाब पानी में डूब गया। पंजाब के सैकड़ों देहात तबाह हो गए। हजारों घर पानी की लहरों की नज़र हो गए। दरियाए सतलज में सैलाबी पानी ने तबाही मचा दी। सियालकोट, ननकाना साहब, ओकाड़ा, पीर महल, मेलसी में भी बंद टूटने से तबाही। खड़ी फसलें दरिया के पानी में डूब गईं। हजारों लोग बेघर हो गए। पाक फौज के जवान मदद के लिए पहुंच गए। लोगों को महफूज मकाम पर मुंतकिल करना शुरू कर दिया। इसके साथ ही लोगों के माल मवेशी भी महफूज मकाम पर मुंतकिल कर दिए। इमदादी टीमें दिन रात काम कर रही हैं। शनाज रशीद, SNS न्यूज़, कराची।